गुरु पैदा हुए गुरु के महल में नौवी गुरु पैदा हुए गुरु के महल में था अमृतसर हर गोबिंद जी की टहल में था अमृतसर हर गोबिंद जी की टहल में बहादुरी बालक की देख देख दे दिए त्यागमल को नाम तब से तेग दे दिए बाबा बकाला कह दिया था आठवें गुरु बाईस मंजियों में फिर तलाश की शुरू मक्खण शालुबाणे का बेड़ा पार लगाया मक्खन शालुबाणे का बेड़ा पार लगाया उसने गुरु लाधोरे ये लोगों को बताया चक नानकी नगर बसाया में पातशाह जो बाद में आनंदपुर के नाम से सजा रखनी वो लगा गए कुछ ऐसा खालसा उस तेग से ही बाद में जन्मा था खालसा कश्मीरी पंडितों ने लगाई वहीं गुहार एक धर्म को बचाने की गुरु से की पुकार बोले गुरु चलेंगे शहादत के रास्ते हम वार देंगे हिंदुओं के वास्ते हम वार देंगे हिंदुओं के वास्ते मज़हब की आज़ादी पे करके दावेदारियाँ आगरा में की गई थी गिरफ्तारियाँ फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे हजारों लाखों लोग उस नदर में कैद थे उस नूर ने तो दिल्ली को पुर नूर कर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया हुआ ना जुल्म अब तलक जो छल फरेब से एक ऐसा जुल्म हो गया और रंगजेब से एक मरहला शुरू जो पंजाब में हुआ उसका मकाम गंजे रकाब में हुआ गुरु ने देखिए जिथे जहाँ से बल दिए जैता जी सीस ले के उसी और चल दिए उसी और चल दिए नौ साल के गोबिंद से करार किए थे आनंदपुर में पहुंच संस्कार किए थे औरों के लिए जो गुरु शहीद हो गए फिर हर मजहब के लोग ही मुरीद हो गए जो धर्म की हिफाजतों में शीस दे गए वो नफरतों को अमन की आशीष दे गए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नौ निध के लिए तेग बहादुर को सिमरिए उस तेग ने ही कर्म की ये लौ जलाई है सतगुर ने ही सरताज से गाथा लिखाई है सब मिलके दे रहे हैं जो आदर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए